after end of this enlightening sessions of District Youth Parliament 2018, which was organized by United Nations Volunteers India in collaboration with Nehru Yuva Kendra Government of India and Central University of Haryana Mahendragarh, it's time to get feedback from the student who are participated in this District Youth Parliament 2018. Youth participant, what are the factors, what are the things which help you to induce you to be a part of politics? If you are an MLA, what would be your first priority? What are you going to do for this society, for our country? Please come up to this dais and just to give you a feedback to be as a youth, why it is important to be a politician. Please come to the dais. So first of all, as a youth, I believe that अगर हम पढ़ लिख के भी देश का विकास नहीं कर रहे, हम उन चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं लेना चाह रहे जो एक्चुअली हमें करना चाहिए. हमें, हम यूथ हैं, हमें पता है हम क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, हमें पता है कि क्या सिचुएशन है इस चीज़ की. तो अगर हम पढ़ लिख के वहाँ नहीं पहुँचेंगे तो ऑब्वियसली वहाँ कोई और जाएगा जो शायद उतना डिज़र्विंग ना हो. तो हमें पॉलिटिक्स में इसीलिए यूथ का सबसे ज़्यादा भागीदारी होनी चाहिए. My first priority would be women education, women health and personality development, because I feel that views और ideas हम सबके अंदर हैं पर हम अच्छे से व्यक्त नहीं कर पाते. उन्हें व्यक्त करने के लिए हमें एक specific personality development होना चाहिए. हम सब में एक ऐसी personality होनी चाहिए कि हम बिना डरे अपनी बात को बोल सकें, हम आगे रख सकें. हम, हमारे पास आइडियाज़ तो बहुत हैं, हम बोल नहीं पाते, हम अच्छे तरीके से रख नहीं पाते, हम उस माध्यम से उन तक पहुंचा नहीं पाते जिन तक हमें पहुंचानी है. तो मेरा फर्स्ट मोटिव तो यही होगा कि हमारा यूथ इतना एबल बने कि वो अपनी बात रख सके. फिर हमारा दूसरा होगा कि हम सशक्तिकरण की बात करें, हम अपने आप को इतना पावरफुल बना सकें कि हम अपने आप अपने पैरों पे खड़े होकर कुछ कर सकें. यूथ को सबसे ज़्यादा अभी चाहिए कि सबको लगता है कि हमारे पास जॉब नहीं है, जॉब इनसिक्योरिटी की फीलिंग है सबके अंदर. पढ़ तो सब रहे हैं पर किसी को नहीं पता जॉब लगेगी या नहीं लगेगी, सब डरते हैं. तो पहले तो पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, प्लस हमारे ऊपर इतनी पावर, हमारे अंदर इतना सशक्तिकरण होना चाहिए कि हम अपने पैरों पर खड़े हो सकें. See, we all know that most of the population of our country is youth, and only youth has that potential that can change the present scenario of our country. So I think our politicians should give chance our youth to change the present image of our country in the world. So what are the factors which encourage you as to become a politician? Okay, see, if youth has a problem, youth only should have solution. So the only solution is youth's problem, youth solution and youth's rule. That's it. And if you become an MLA, what will be your first priority? My first priority will be to change this education system, because our education system is like we give education only to become a higher degree holder only. So our education system should be like this. We should include skill courses also in our school syllabus. So my priority will be to change this education system. Actually, right now we should have to work together for the country's agenda. So if I and the youths will join the politics, they have a new vision, and definitely they will do something for the country. Actually, I am thinking that right now, presently, in our education system, one of the basic system which can just make change in the society. My name is Shravan. I am pursuing Master of Hotel Management from Central University of Haryana. Time and over again, the present thoughts, the present thinking of the youth, what's the environment is around and what the problem they are facing, that can be justified by youth only. Okay, really, are you interested to be a part of politics? Yes, I am really interested in politics. I want to go in politics. What will be your planning, next 5-year plan? First, my planning is to complete the study and then do my job for 2-3 years and do deep research in the problems on the grassroots level, and then meeting villagers and people, and then contest in election. My name is Bahadur Lal. My name is Bahadur Lal. And I am from GNK.
मेरा डिपार्टमेंट जो है वो एजुकेशन है, एमए एजुकेशन फर्स्ट सेम। तो ये जो पार्लियामेंट दो दिन का हुआ है सेक्शन, इसमें मैंने बहुत कुछ सीखा है, यानी कि आने वाले टाइम में ये मेरे काम भी आ सकता है अगर मैं इस फील्ड में जाना चाहूँ, क्योंकि मेरी तो कोशिश है कि मैं जाऊँ। तो इससे काफ़ी मुझे हेल्प मिली है, यानी कि बहुत कुछ मैंने सीखा है, ग्रहण किया है। तो इसके लिए मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। तो क्योंकि मुझे भी नहीं पता था कि ये कैसा होता है कैसा नहीं, इसको मैंने पहली बार ग्रहण किया है, पहली बार इस सेक्शन में मैं आया हूँ। तो अगर आप कल सदन में जाते हैं तो आपका पहला कार्य क्या होगा? मेरा पहला कार्य सदन में ये होगा कि पहला जो मेंटेन करना है, जो यानी कि डिसिप्लिन जो होता है, जो पहले किस तरीके से बोलना होता है, किस तरीके से बैठना होता है, तो वो सबसे पहले कार्य यही होता है। सर, मेरा नाम संजीव कुमार राय है, मैंने एमएससी फिजिक्स कंप्लीट किया है और इस समय मैं बीएड सेकेंड ईयर का छात्र हूँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा का। सर, मेरी ओपिनियन में सर हमारे देश में सबसे पहले शिक्षा व्यवस्था को सही करना है और उसके बाद सर जो हमारी संस्कृति कल्चरल चीज़ है सर उसको सही करना है। सर, ये दो तीन चीज़ें, उसके बाद सर हम अपने सोसाइटी के इशू के बारे में आएंगे। सर, शिक्षा ही एक ऐसी चीज़ है सर जो हमारे समाज में एक रिवॉल्यूशन ला सकती है। सर, अगर हम शिक्षा व्यवस्था सही करेंगे तभी सर सारी चीज़ें जा कर के सही हो सकती है, क्योंकि सर शिक्षा ही एक ऐसा मीडियम है जिसके द्वारा हम अपने देश के युवाओं को ये बता सकते हैं कि आप समाज में देश सोसाइटी के प्रति और समाज देश के प्रति हमारी क्या जिम्मेदारी है, क्या हमारे कार्य हैं, हम उसको समझ पाएंगे और समझा सकेंगे दूसरों को। और वो शिक्षा ही एक ऐसी चीज़ है, मीडियम है जिसके द्वारा हम समाज के बारे में सोच सकते हैं, और कल्चर एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम समाज के सभी विभिन्न लोगों को एक दूसरे के साथ जोड़ सकते हैं। जैसे हमारा भारत है विभिन्न संस्कृतियों का देश है, जैसे हम नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे कुछ और सभ्यता है, संस्कृति है, उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश में कुछ और है, बिहार में कुछ और है, दक्षिण भारत में हम जाएंगे तो वहाँ पे कुछ और है। तो सर एक संस्कृति है, अगर हम सांस्कृतिक कार्यक्रम करते जाएंगे और एक संस्कृति द्वारा हम दूसरों को जोड़ सकते हैं सर, एक दूसरे के बारे में बताएंगे तो सर हमारी यूनिटी एक कायम हो सकती है। और सर इसको हम शिक्षा व्यवस्था में लागू करके सर संस्कृति और शिक्षा को सुदृढ़ करके सर हम अपने देश को जोड़ सकते हैं। सर, जाता है कि आपके पास अभिज्ञता होना चाहिए कुछ कुछ कार्य करने के लिए, तो यूथ को क्यों आगे आना चाहिए, ताकि हमारे पास बहुत अभिज्ञ पॉलिटिशियंस है, बुजुर्ग लोग हैं, उनको पहले जाना चाहिए? क्योंकि सर यूथ एक फूल ऑफ एनर्जी होता है सर, यूथ के पास एक ऐसी एनर्जी होती है सर जो कि अपनी एनर्जी के द्वारा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस करके वो एम को अचीव कर सकता है सर, और बाकी लोगों में ऐसी शक्ति नहीं होती है सर। थैंक यू सर। मेरा नाम ज्योति शर्मा है और मैं नानोल से बिलोंग करती हूँ और मैं NYKS में एक्स NYC रह चुकी हूँ। वैसे मैंने मेरा जो प्रोफेशन है एजुकेशन है वो MA इंग्लिश है, बट मैं अपने एजुकेशन से अदर साइड वर्क कर रही हूँ, क्योंकि मैं सोशल वर्किंग में ज़्यादा पार्टिसिपेटेड करती हूँ, सोशल वर्किंग एज माई। आज की इवेंट आपके लिए कैसे था? बहुत अच्छा था, क्योंकि इससे हमें सीखने को मिला, काफ़ी कुछ जानने को मिला राजनीति के बारे में, जिसे जैसे कि हमारे युवाओं को पता नहीं होता है उससे, उसके बारे में, उसके पॉइंट ऑफ व्यू, और जहाँ तक कि यहाँ पे आंकड़ों के बारे में बात हुई, उनके बारे में हमें पता चला कि कहाँ क्या गिरावट हुई है और कहाँ क्या, मतलब कि हमें प्राप्त हुआ है, कितना हमें अग्रसर हुआ है, हमारा समाज कितना बड़ा है, और हमारे युवाओं के लिए नेतृत्व ज़रूरी है, क्योंकि जब अगर हमारे युवा आएंगे, जैसे कि हमारे साथी भाई ने कहा था हमारे कार्यक्रम में कि एक युवा है हमारे में, एक ही युवा है, ऐसा क्यों? मैं चाहती हूँ कि हमारे युवा अग्रसर हों और संसद में बैठें और वो अपने ओपिनियन दें। मेरा नाम अंकुर कुमार है और मैं स्कूल ऑफ एजुकेशन सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा का स्टूडेंट हूँ। इस चीज़ में पार्टिसिपेट करने से हमें मौका मिलता है जानने का, अपने समाज को समझने का, और किस दिशा में हमें समाज को ले जानी चाहिए इस चीज़ को जानने का मौका मिलता है, और हम अपने समाज को कैसे सही दिशा दिखा के सही रास्ते पे ले जाए, जिससे कि हर व्यक्ति का सपना साकार हो सके, इस चीज़ का मुझे इस सेशन से सीख मिलता है। अगर कल आपको सदन में जाने के लिए सुयोग मिलेगा तो आपका पहला कार्य क्या होगा? सबसे पहला जो सदन की बात करें हम, तो जैसा कि मेरे पहले भाई साहब ने बताया कि जो गरिमा होती है सदन की वो बहुत मायने रखती है,
लेकिन मैं सदन की अपेक्षा मैं अपने कार्य क्षेत्र में जाना पसंद करूंगा, क्योंकि मैं उस क्षेत्र से चुन के आया हूं, मैं उस क्षेत्र का रिप्रेजेंटेटिव हूं। तो मेरा ये पहला उद्देश्य होगा कि हम अपने युवाओं का, अपने समाज के लोगों का जिन्होंने हमें उस ऊंचाई तक पहुंचाया है, उनके काउंसिलिंग ऑर्गेनाइज कराने की कोशिश करूंगा। ऑन द बेसिस ऑफ ऑर्गेनाइज काउंसिलिंग मैं अपने प्लान को एग्जीक्यूट करूंगा, एक्शन में लाऊंगा और उसके बाद मैं उसका शॉर्ट एनालिसिस करके फिर आगे बढ़ूंगा। बसनी अजगर, सेंट्रल स्टूडेंट ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटी हरियाणा, डिपार्टमेंट एजुकेशन। सर, फर्स्टली मैं बोलना चाहूँगा कि यूथ इज़ द एज ऑफ चैलेंजेस। जैसे कि समुद्र का जो ज्वार होता है वो जैसा नहीं थमता, यूथ ऐसा ही उसका अचीवमेंट कर सकता है। जो भी अपना सोच देखता है उसको अचीव करने के लिए ट्राई करता है। ये समय जैसे किसी को अपेक्षा नहीं करता है, उससे ही यूथ का जो उसका जो चैलेंजेस है, उसका होप है, ये ऐसा ही चलता है, किसी की अपेक्षा में नहीं चलता। यूथ चैलेंजेस दैट कैन अचीव, द यूथ कैन अचीव ऑल थिंग्स। Undertaking the youth in the country, we are the youthest country of the world, that's why, and the youth have all the power. We have the aggression, we have the energy, we have the innovative ideas, we can do anything with our power. So that's why we need to be youth in the politics, because in that time the Indian politics is like very corrupted. We need to be, and youth easily connect to the person, because most of the people in the India, they are youth, so easily we can communicate with the but pupils, that's why it's important, and because of the innovative ideas and all these things. Okay, what are the factors which encourage you to be a part of? As I am a student of master in economics, and as a childhood I'm very interested in politics, and it's also the part of my future plan, because I want to become an IAS officer. After that I will go for parliament. That's why I just come for this session and just learn many things, because I just long time just searching about this type of opportunity, and today I get, I'm very happy to this type of experience, and that's why I just interested in this type of. Myself, Pinky Yadav, I'm from Narnool, and today on this sudden and this parliament session, I am very happy to being a speaker, and I want my today experience is very good, because I lead in many more peoples. क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरे अंदर इतना लीडरशिप है, लेकिन आज मैं यहाँ आई हूँ और इतना लोगों को हैंडल किया है, और सिस्टमेटिक वे से जितना मैंने किया है, और लोगों से जहाँ मेरे को सुनने को मिला है कि हाँ मैडम आपने आज बहुत अच्छा बोला, और मैंने कभी पहले पार्टिसिपेट नहीं किया था, लेकिन मुझे आज बहुत मोटिवेशन मिला, और मैं यहाँ से ये सीख के जा रही हूँ कि हाँ मैं बहुत लोगों के सामने बिना किसी हेजिटेशन के कभी भी अपना वक्तव्य, अपना जो भी मेरा विचार होगा, मैं बिना किसी हेजिटेशन के अपना रख सकती हूँ। अगर आपको रियल लाइफ में सदन को चलाने के लिए कभी मौका मिले, तो लगता है आप चला पाएंगे? जी बिल्कुल। तो फर्क क्या रहेगा, आप तो टेलीविजन में देखते होंगे और आज भी उसको चलाने की कोशिश किया जी, तो यहाँ के एक्सपीरियंस, वहाँ के जो टेलीविजन में देखा है, इसमें आपका क्या राय रहेगा? मेरा राय यही रहेगा सर कि जो भी सत्ता और विपक्ष और प्रतिपक्ष में जो है, हम उनको कंक्लूड करके और अपना एक वे, एक लीडरशिप की मैं भूमिका बहुत अच्छे तरीके से निभाना चाहूँगी अपने उस विचार में। द मेन एंड द बेसिक चैलेंजेस फॉर ऑल द यूथ, इसमें सबसे जो बड़ा हमारा अचीवमेंट होगा वो यही होगा कि हम यूथ से ही आइडिया लें, क्योंकि आज का जो हमारा प्रोग्राम था वो भी यूथ से था, और यूथ जो हमारा ग्राउंड लेवल पे जिस प्रॉब्लम को वो अपने जीवन में भुगत रहा है, या जिस प्रॉब्लम से वो गुजर रहा है इस दौर में, जिस प्रॉब्लम का वो सामना कर रहा है, वो सदन में, वो लोगों के सामने और लोकसभा में वो जाएं और उनके आइडियाज़ हम लें। मेरा बेसिक यही विचार होगा कि हम उनके आइडियाज़ लें और वो अच्छे मुकाम तक, उन लोगों तक पहुँचाएँ। ये यादव, सोशल एक्टिविस्ट। देखिए, जहाँ तक हम कहते हैं कि हमारा देश 65% ज़्यादा आबादी युवा देश है, तो जो युवा होगा उसके पास एक अपने नए आइडियाज़ रहेंगे सोसाइटी के प्रति, कुछ ना कुछ उसके अंदर क्रिएटिव रहेगा, तो वो जब भी जहाँ भी कोई सलाह देगा, कुछ भी देश हित में देगा और अच्छा कुछ करने का उसका प्रयास भी रहेगा, तो उसके आइडियाज़ जब बाहर आएंगे तो राष्ट्र हित में अच्छा साबित होंगे। व्यक्तिगत रूप से आपको क्या प्रेरित करता है कि आप पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं?
देखिए व्यक्तिगत रूप से मैं यही कहना चाहूँगा कि पॉलिटिक्स में आना चाहिए। एक युवा को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलता है कि जो विचार वो मन में रखता है वो पॉलिटिक्स, कुछ बातें ऐसी होती हैं, कुछ काम ऐसे होते हैं जो विदाउट पॉलिटिक्स हम नहीं कर सकते। तो एक ऐसा मंच जब हम पॉलिटिक्स में पहुंचेंगे तो वो सब चीज़ें, प्लेटफॉर्म, पूरी पावर साथ होगी तो वो काम अच्छे से हो पाएंगे। थैंक यू। मेरा नाम राजन कुमार हुआ, मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी हरियाणा में होटल टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट से हूँ और प्रॉपरली मैं राजनीति के गढ़ बिहार से बिलोंग्स करता हूँ। तो राजनीति तो हमारे नस नस में भरा हुआ है और बेसिकली हम लोग बात करते हैं कि युवाओं को राजनीति में आनी चाहिए, लेकिन हमको लगता है कि जागरूक एवं सामाजिक युवाओं को राजनीति में आनी चाहिए, क्योंकि अभी हमारे देश में कई ऐसे युवा नज़र आ रहे हैं। ये सब युवा हैं लेकिन देश के युवाओं के लिए कुछ काम नहीं कर पा रहे हैं, जबकि हमारी आबादी 70% के आसपास पहुँच चुकी है। तो ऑब्वियसली कि युवाओं को 70% कम से कम भागीदारी भी मिलनी चाहिए राजनीति में। तो आपका पहला काम क्या होगा? मेरा पहला काम होगा कि मेरे किसी भी योजनाओं को, जो भी योजना हम चला रहे हैं उसको मतलब कि निचले स्तर तक लाना, जैसे गरीबी, मतलब कि हमारी कोई योजना जो होती है कागज़ों में सिमट कर रह जाती है लेकिन नीचे के स्तर तक नहीं जा पाती है, स्लम एरिया तक नहीं जा पाती, हम उसको सबसे पहले योजना तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे। जी, मेरा नाम हिमांशु पारेख, मैं JMC डिपार्टमेंट फर्स्ट ईयर सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा का विद्यार्थी। टुडे आई अटेंडेड यूथ पार्लियामेंट दैट वाज ऑर्गेनाइज्ड बाय UN वॉलंटियर्स हियर इन द यूनिवर्सिटी कैंपस एंड इट वाज रियली अ ग्रेट एक्सपीरियंस। वी लर्नड दैट हाउ एक्चुअली पॉलिटिशियन वर्क्स एंड दिस इज़ अ वेरी ब्रिलियंट एक्सपीरियंस फॉर मी बिकॉज आई गॉट टू नो दैट how they proceed, how they raise questions and how they make policies for us. And if we know that how they are making policies, we can question the policies, and if we can question the policies, there are chances that we can change the policies. So is there any factor, personal experience, which induce you to be a part of the politics? Yeah, there are so many factors that what I think that India doesn't need any more nationalist. We need rationalist people. We want people who will replace the word national with the rational. We don't need national parties, we want rational parties. And I believe that our youth should come for that rationality, because what we are seeing here that most of our youth is educated these days. If they are educated, though they aren't aware, and when we will spread aware, maybe they will be aware and be a part of politics. And I should come to the politics because I am interested in it and I just love how the mechanism works in the Indian politics, especially because it is, after all, the biggest democracy of the world. Okay, today you are selected for the next level. Congratulations for myself. Yeah, thank you. And does it add something extra to your experience so that it helps you to go forward? Yeah, it really does. It was actually my first time that I participated in any youth parliament. I have been participating in debates, but it was really a new experience to attend a youth parliament and that too as a prime minister. And the most thing I like that I proposed a bill here and I had to make laws for that, though it didn't pass. That's a different thing. That's even a new experience that I will get to learn that how to make the bill better and get the attention of all the people sitting there on the chair in the house. Yes, everybody is talking that this should be part of the politics, this should be active, this should be the part of the mainstream politics. Yes. Do you think it is so easy, so natural to be as a common youth, those don't have any financial support, political support, still they can do something, they can be part of the politics? Well, that's not easy to be a part of politics, but it is not that tough as well. While we are living on this earth, we are surrounded with the politics. There's politics in everything. Even we are working at our workplace, at our home, anything we are doing, even in our own consciousness, we are going through the politics that I should do it, I shouldn't do it, and these kind of things. But the very valid question is that, is it possible for you to come into the politics when there are not financial supports or any moral supports? Well, then it's become tough, but I think it shouldn't be, because as we are living in democracy, the basic fund of democracy is anyone can vote, anyone can fight the election. How is this experience to organize this complicated work? This is my first experience with UN volunteer and NYKS Haryana, where we all over India mein hum UN volunteer or Ministry of Youth Affairs ke tahat hum
29 UNVDYC के द्वारा किया जा रहा है, जो कि ये प्रोग्राम हर जिले में होंगे, 29 डिस्ट्रिक्ट में एवरी स्टेट की होंगे। वहाँ से तीन तीन वॉलंटियर जो बेस्ट पार्लियामेंटेरियन है, फर्स्ट रनर्स अप है, देन रन सेकंड रनर्स अप है, वो चूज करके जाएंगे नेशनल लेवल में, जो कि नवंबर 16 को है। वहाँ पे उन लोगों को ज़्यादा एक्सप्लोरर सीखने को मिलेगा और ज़्यादा एक्सपीरियंस मिलेगा। एंड ये प्रोग्राम मुझे मैं पहले ब्लॉक लेवल पर ऑर्गेनाइज किया, कुछ NSS का बंदा ढूंढा, फिर सबका वॉलंटियर, मेरा NSS एंड NYKS वॉलंटियर का काफ़ी मदद रहा, इसलिए मुझे कुछ इजी भी बन गया प्रोग्राम कंडक्ट करने के लिए। और मैं विशेष धन्यवाद दूंगा CUH की VC एंड CUH की NSSPO चहल सार एंड एनी अदर मीडिया पार्टनर एंड हॉस्पिटलिटी पार्टनर एंड माई NYKS वॉलंटियर एंड NSS वॉलंटियर, उन्होंने स्लीपलेस काम किए हैं, बहुत अच्छा काम किया है। ये तो ऑब्जेक्टिव देखिए, आजकल बहुत सारा जो भी यूथ वहाँ से वो चाहता है कि मैं इंजीनियर बन जाऊँ, मैं सिविल सर्विस बन जाऊँ, मैं बहुत बड़ा ऑफिसर बन जाऊँ, लेकिन डॉक्टर बन जाऊँ, ये सब चीज़ होते हैं।